भारत के किस भाग में आज भी कुत्तों की मदद से डाक सेवा चलाई जाती है? सर ओडिशा। ओडिशा। ये रॉन्ग आंसर है। सही उत्तर है सियाचिन ग्लेशियर। ये हिमालय की ऊंचाई पर है सियाचिन ग्लेशियर, जहाँ पर किसी तरह की कोई सुविधाएं नहीं हैं, तो वहाँ पर आज भी कुत्तों की मदद से डाक सेवा जारी है।